गाइस, ये लड़का रील स्क्रॉल करते करते उसको एक रील दिखती है जिसमें ये रेगिस्तान में गम डालते ही स्लिम बन जाती है। तो ये भी ट्राई करने के लिए रेगिस्तान को पहुंच जाता है। पहुंचने के बाद वो भी मट्टी को खटा करके पूरे गम उसमें डाल देता है। पूरा गम डालने के बाद वो अच्छे से मिलाने लगता है। ये देखने से पहले लड़कियों को तो हर कोई लाइक करता है। आज देखेंगे मेहनत वाले पापा को कौन कौन लाइक और सब्सक्राइब करता है। ओ गाइस, ये तो काम कर गया गाइस।